Welcome to the channel Easy Trick of Computer Science students and as well as those students who fetch some new knowledge from the new series of the batch under Software Engineering, and that is very helpful to all of you, and that series is for the Software Engineering for the professional students of BCA, BTech, MSc Computer Science, MCA, MTech. GATE exam preparation, UGC exam preparation. For all of the students, you all will welcome and join the tutorial batch of Software Engineering. And those students and those subscribers who fetch some new knowledge that how to develop the software, kindly join that channel and enhance your knowledge. And if you feel that Software Engineering field is very helpful to all of you, share with your batchmates, share with your relatives, friends who are interested to gain the knowledge from the Software Engineering field. And as far as my knowledge is concerned with the all development fields of the software, that how to deal with the multiple softwares, system softwares, and especially with the code related information, so you all will welcome into that channel, that subscribe that channel. Thank you so much. And who are new on that channel, welcome to all of you. So fetch the knowledge under the software engineering field and enhance your knowledge under the virtual world, that is very useful to all of you. And what we learned into the previous tutorial, that link available under the description box, so firstly you can check out that tutorial. After that you will see the tutorial of the SDLC for the better knowledge. And the SDLC having the 8 phases, 8 steps in 3 phases life cycle. Before that, if you learned and heard about the SDLC, and everybody think and predict that it's only 8 step process, but I feel that you can available into the 3 phases also. You will learn 3 phases. So as per the phases, अगर आप देखोगे तो 3 phases मिलेंगे, analysis phase, designing phase and implementation phase. And major किसी भी system software को develop करने के लिए आपको ये 3 phases का ध्यान बहुत ज़्यादा रखना पड़ता है, लेकिन हर phase में कुछ steps हैं जिनको अगर आप thoroughly follow करोगे तो आपका software बहुत ही perfect बनेगा. Either वो आपका project work हो या सिर्फ लाइव प्रोजेक्ट हो या डमी प्रोजेक्ट हो, कुछ भी हो बहुत बेटर बनेगा. सो एज़ पर द एनालिसिस फेसेस, जो उसके स्टेप्स होते हैं, 3 स्टेप में ये काम करता है. सबसे पहले आप सर्वे करिए सिचुएशन की, और अगर कोई पुराना सिस्टम बना हुआ है उसको भी चेक करिए, और यूज़र जो बनवाने जा रहा है और क्या उसकी रिक्वायरमेंट है उसको देखिए. एंड अगर हम बात करें डिज़ाइन फेस की, आप सब कुछ एनालाइज़ करने के बाद पहले ही एनालाइज़ कर लो कि चाहिए क्या, बजट क्या है, चीज़ वो देख लो ना, तो फिर डिज़ाइन फेस की बात करो. आप डिज़ाइन फेस में कोड डेवलपमेंट जो करोगे उसको देखो कि मैंने डिज़ाइन फेस जो देना है वो कैसा देना है, एंड फ्लो कैसा होना चाहिए, कैसे उसके लेवल्स डिसाइड करोगे कि एडमिन लेवल क्या होगा, या फिर आफ्टर दैट जो आप एम्प्लॉयज़ को देना चाहते हो कोई लेवल वाइज 0, 1, 2 लेवल्स होंगे, तो फिर आप लेवल वाइज काम करोगे डिज़ाइनिंग फेज में, तो एक परफेक्ट कोडिंग भी बनती जाएगी. एंड कोडिंग जैसे ही आपकी कंप्लीट होगी तो उसमें ही आप टेस्टिंग फेज भी चलाओ और उसको चेक करो इम्प्लीमेंटेशन फेज में, कि इम्प्लीमेंटेशन फेज में जाने से पहले पहले आप टेस्टिंग करो. टेस्टिंग का जो पार्ट है कंप्लीट, अपने लेवल पे चेक करो कि क्या वाकई ही जो आपने एनालाइज़ किया था और डिज़ाइन उस हिसाब से बनाया है लेवल वाइज, क्या वो इम्प्लीमेंट हो रहा है, वर्क हो रहा है. और अगर वो बिल्कुल ठीक ठाक इम्प्लीमेंट हो गया तो इम्प्लीमेंट सिस्टम की पोजीशन का फेज़ जो है वो स्टार्ट हो जाता है आफ्टर दैट. और इम्प्लीमेंटेशन में अगर आपको कोई भी इशू नज़र आ रहा है डिलीवर करने से पहले पहले, तो आप उसको अपने लेवल पे रिजॉल्व कर सकते हो. और अगर कोई भी नहीं है तो फिर आप
जिसका भी सॉफ्टवेयर बना रहे हो या लॉन्च करने लगे हो तो उसको आप डिलीवर कर सकते हो, लेकिन फर्स्टली थॉरली आप सबको इन सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के हर फेसेस के अंदर जितनी भी स्टडी है उसका ध्यान रखना पड़ेगा। इस ट्यूटोरियल में मैं सिर्फ आपको इंट्रोडक्टरी फेसेस के बारे में बता रही हूँ ताकि आप लोगों के माइंड में एक बेसिक नॉलेज स्टेप्स की नहीं फेसेस की बैठे कि अगर हम तीन फेसेस में काम करने लगे हैं तो स्टेप वाइज क्या परफॉर्मेंस देनी होती है। और आफ्टर दैट जो ट्यूटोरियल का सेकंड पार्ट आएगा आपके सामने उसमें डेफिनेटली इस हर पार्ट की थॉरली नॉलेज चलेगी एवरी ट्यूटोरियल के अंदर, ताकि आपको मैं आइडियाज़ दे सकूँ कि सर्वे करना है या स्टडी करनी है या डिफाइन करना है तो करना क्या होता है उसके अंदर। कुछ भी जो इसमें आपको दिख रहा है हर एक पार्ट को एलेबोरेट किया जाएगा मेरी तरफ से और आपको बताया जाएगा कि आपको एक्चुअल में करना क्या है। और जैसे ही आप ये प्रोसेस पकड़ लोगे, और अगर स्टूडेंट हो आप किसी भी फील्ड के, ग्रेजुएट के हो, अंडर ग्रेजुएट हो, कर रहे हो काम, पोस्ट ग्रेजुएट में कर रहे हो, या फिर कोई प्रिपरेशन कर रहे हो नेट JRF की या गेट की इंजीनियरिंग के पेपर की, तो आपको एक बेटरमेंट फेसेस का कॉन्सेप्ट भी मिलता जाएगा, क्योंकि ये कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स में भी बड़ी बार क्वेश्चन आया हुआ है और आपसे पूछा जाता है। एनालिसिस फेस है या डिज़ाइन फेस, कितने फेस होते हैं, आप फेस की काउंटिंग भी बता सकते हो, फेस का नेम भी पूछा जा सकता है, एंड फेस के अंडर जो चल आपको मैं पढ़ाऊँगी वो उसका भी स्टेप वाइज आपसे पूछा जा सकता है। और सबके लिए ये भी पार्ट बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा, और ये ट्रिक भी है माइंड में सेटअप करने का कि आप तीन फेस को याद रखो और आपको सब कुछ पॉइंट टू पॉइंट जब दिमाग में बैठ जाएगा तो जिस भी प्रोजेक्ट पे आप वर्क करोगे पॉइंट का ध्यान अगर आपके मन में बैठ जाएगा ना तो आपको ऑटोमेटिकली पता चल जाएगा कि मैं किसी स्टेप पे कोई गलती तो नहीं कर रही इस टाइम या कर रहा, कोई भी जो सुन रहा है तो उसको ये आइडियाज़ मिलते जाएंगे। फिर तो ये SDLC के फेसेस को पढ़ने से पहले पहले पिछला ट्यूटोरियल ज़रूर देखिएगा, क्योंकि उस सॉफ्टवेयर प्रोसेस को सब कुछ याद रखने के बाद ही आप SDLC के ऊपर आ सकते हो। एंड शेड्यूल वाइज फिर नेक्स्ट ट्यूटोरियल जो है एलेबोरेशन का बाय टुमारो आपको ज़रूर मिल जाएगा। सो, अगर चैनल हेल्पफुल लग रहा है तो काइंडली इसको शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, सो हेल्प हो सके दूसरों की भी। एंड काइंडली अपना ध्यान भी बहुत रखिए, स्टे सेफ एंड स्टे हैप्पी, एंड थैंक्स टू ऑल ऑफ यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग दैट चैनल, थैंक यू।